ಬಹಳಗಳ ದೊಡ್ಡೋರಿ ಇದರಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಇಸ್ಲಾಂ ಧರ್ಮದಲ್ಲಿ ಯಾಕೆ ಜಾತಿ ભેದ ಮಾಡಿ ಅಂತ ನಮ್ಮ ಇಸ್ಲಾಂ ಧರ್ಮ ಯಾವತ್ತೂ ನಮಗೆ ಹೇಳೋಕಿಲ್ಲ અમાರ ಅಸ್ಮಿತೆ ಕೋಗೈಕೆ ತಾಷೂಕ करो ಜ ನಫರತಾಗಿ ಕರೋ ಬರೋ ಅಮರ ಅಸ್ಮಿತೆಯಾ ہمارا ಇಸ್ಲಾಂ ಕ್ಯಾ ಅಸ್ಕರ್ ಕೈಸೋ ಮಜಬ್ ನಹಿ ಸಿಕಾತಾ ಆಪ್ಸ್ ಮೇ ಬಯ ಬಟ್ನಾ ಹಿಂದಿ ಏ ಹಮ್ હિન્દೂಸ್ತಾನ್ ಅಮರಾ ಸಹಾರೀಕ ಹಮ್ ಕ್ಯಾ ಅಚ್ಚಾ ಉಲ್ಕೇ ಹಿಮ್ಮತ್ನ್ ಬಿಜಪೀ ಗಣನೆ ಉಲ್ಕೋ ಆಜಾದಿ ಲಾನೆವಾ शादी लाने वाला मुसलमान आज भी को इंडिया गेट के अंदर बोर्ड के अंदर जाओ शहीदा के लिस्ट के अंदर सत्तर में मुसलमान सीने में बोली को आलम ने बोला काको आलम ने पीठ में हरे बोली पीठ में हरे बोली सीने में बोला काको कि आजा भी लेंगे तो ये सब

कोची हुकूमत थी जी दौर से पहले कांग्रेस हुकूमत आने के पहले कोची हुकूमत थी वो हुकूमत के अंदर तो मेरे को अमन सुकून से थे कि अमन सुकून से थे क्या क्या मसले इजाब पहले इसका मसला है इजाब का मसला है बंदे हालात में क्या मसला रह गए स्पीकर कर रह जाते जाते जो है हमारा रिजर्वेशन बोल के रिजर्वेशन बीरम मोली छह रिजर्वेशन का रकम रिजर्वेशन अपना दिए कब के तो तो 30 साल पहले जाते जाते भी वो रिजर्वेशन लेने को चले गए बीजेपी ने वो रिजर्वेशन निकाल ले निकाल निकाले के लिए निकाले हम अमन सुकून से थे वोटे पर क्या कि था कि पर के करता हूं अच्छा के आज कांग्रेस की हुकूमत में मैं कांग्रेस के अंदर सब कुछ छोड़ा सब कुछ करने को बोलने थे यानी आज कांग्रेस के अंदर वाला कौन रिश्ते वाला कौन अल्लाह के पास हो हमारा मुसलमानों क्या होगा सो अमन सुकून वो अमन सुकून तुम्हें कांग्रेस के अंदर मिल रहा नहीं देखो तुम लोग घर पूछ रहे जाते जब तक होगा क्या बोल सकते हैं ये गति की चाहत के ऊपर जो के साथ थे उन्होंने चाहे कल को बोल सकते थे ना नहीं भी गोगा के अंदर वो अमन मेरे साथ भी थी मेरा साथ थे वही मेहरबानी से मुसलमान को तकलीफ देने लोगों को एक बात बोल को एक बात बोल वही एक बात बोल वही बोलना बोल सकते थे ना तो मुसलमान पार्टी देखेंगे बेटी देखो उनका संबंध देखो उनका रिश्ता देखो तो तुम को क्या लगता है साथ दिए शायद वो भी तुम्हें तो बोल सकता था ना वो भी बोल सकता था ना भाई मुसलमान आपके साथ देखो ही मुसलमानों को तकलीफ होने लोगों को लोगो, आज तक को तो आवाज उठाया कि नहीं आवाज उठाया वो सब का पहले बार से तुम्हारे लोगों से काफी ज्यादा गुजारी हमें तक जतो कई कर भाई जफर साहब ने अनवर साहब ने कई कुछ ज्यादा जतो और अन्य आदर्श गति के लिए ऐसा अनवरदा जफरदा नहीं होता छोड़े दिए इससे पहले भी अनवरदा और जफरदा जनता लोग बोले नो डाउट इस बार मुसलमाना पूरे खाली गन्ना जिला के अंदर ही पूरे देश के अंदर ही मुसलमान एकता को कांग्रेस को वोट देना उनको डिसेक्ट कर को नहीं तको अनवर साहब के बयान के अंदर जफर साहब भी उनके बयान के अंदर बोले मतलब हमें लोग जनता के कई को ऐसे कोशिश कर रही है ये मुसलमान में क्या है परसेंटेज नहीं होता परसेंटेज बदल के आता में लापरवाही सुस्ताई हमें क्या को वोट कहीं को डालना वोट डाल को हमें क्या फायदा वोट डालने से हमें क्या फायदा उसको बहुत से जिन्हें वोट नहीं डालते अब एक मिसाल छोटी सी मिसाल देखो मैं हमारा पूरा बेंगलुरु जा रहा है कर्नाटक के अंदर अट्ठावी साल सिटी पार्लियामेंट का सिटी के अंदर इक्कीस एक सीट मुसलमानों को देती थी वो भी हमारे बेंगलुरु सिटी बेंगलुरु सिटी सेंट्रल से, से, से एक सीट देती है पिछला इलेक्शन का हमारा अक्षर गजरीवाल को कांग्रेस पार्टी से टिकट दिए हैं उनकी हार देते को